दोस्तों नमस्कार, मैं पवन चौहान मोहन मिश्रा बिजनेस कोच यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज का ये जो खूबसूरत शाम है वाकई में बहुत अच्छा है। अच्छा इसलिए दोस्तों क्योंकि आज हमारे सम्मानीय ग्राहक श्री सीताराम साहू जी जो कि हैं कवर्धा से आज हमसे बीड वाली कंक्रीट मिक्सर मशीन लेके जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं आखिर उनको ऐसा क्या अच्छा लगा हमारी मशीनों में कि उन्होंने दूसरी जगह की मशीनों को न लेकर मोहन मिश्रा मल्टी ट्रेड प्राइवेट लिमिटेड की मशीनों को लेने का निर्णय लिया। ये वीडियो इसलिए बना रहे हैं दोस्तों क्योंकि बहुत सारे हमारे दर्शकगण ये पूछते हैं कि सर आपकी मशीन कैसी है। तो मेरा कहना ये है कि हम अपने बारे में अच्छी बात बोलेंगे या फिर हर व्यक्ति अपने बारे में अच्छी बात ही बोलेगा, लेकिन अगर आपको हमारी मशीनों के बारे में जानना है तो क्यों ना आप हमारे कस्टमर से ही पूछ लीजिए कि क्या अच्छा है हमारी मशीन में। सर नमस्कार। नमस्कार सर। आपका शुभ नाम क्या लिखते हैं सर? सीताराम साहू। सीताराम साहू जी। सर आप कहाँ से आए हुए हैं, आपका घर कहाँ है? मैं कवर्धा जिला से आया हूँ जी। भोरम शक्कर फैक्ट्री के पास मेरा घर है, हरिमशिवरा गाँव। जी सर, आपको कहाँ से पता चला कि मोहन मिश्रा मल्टी ट्रेड प्राइवेट लिमिटेड में कंक्रीट मिक्सर मशीन बनाई जाती है और यहाँ पे बिकती है? मुझे विनोद सेन के माध्यम से पता चला कि आपके पास कंक्रीट मशीन बनाया जाता है और उसकी गुणवत्ता काफी अच्छी है, तो आपके यहाँ लेने का राय दिया, तब मैं यहाँ आया। जी धन्यवाद सर। कहीं ना कहीं मार्केट आप सर्च किए होंगे और भी 2-4 जगह आपने पता की होगी, तो आपको हमारी मशीन में क्या अच्छा लगा? कोई ऐसा पार्ट्स या कुछ ऐसा टेक्नोलॉजी या डिजाइन आपको अच्छा लगा होगा जिसकी वजह से आप खींचे चले आए हमारी मशीन की ओर? हंडी इसका बहुत अच्छा है जी, और जो इंजन में सपोर्ट दिया है और इसका चेसिस भी मजबूत है जी, जो हमको आकर्षित किया। हाँ फीड वाला है और काफी मजबूत है, टिकाऊ है, इसलिए यहाँ पे ले रहे हैं। जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। सर जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सर आप सर के साथ में आए हुए हैं जी। आपका शुभ नाम क्या लिखते हैं? ईश्वर साहब। ईश्वर साहू। आप रिश्ते में भाई दोस्त? साला। अच्छा आपके साले साहब हैं, चलिए बहुत बहुत बधाई हो सर। तो आप लोगों को कैसे पता चला? इन्हीं के माध्यम से चला। अच्छा इन्हीं के माध्यम से आपको पता चला, फिर आप भी साथ में लेने के लिए आए हुए हैं। तो सर आपको हमारी मशीन में कुछ खास बात लगी, कुछ अच्छी बात है? बहुत बड़ी है, बीड वाला है, हैंडी बड़ा है और सेटिंग भी अच्छा है। जी क्या सेटिंग अच्छा है सर? ये इंजन का सेटिंग है, राड स्टरा लगा है इसमें जी, और टायर भी अच्छे हैं जी। लास्ट में सर आप लोगों से बस एक ही सवाल है कि आज हमारे बहुत सारे ग्राहक हैं जो आज आपकी मशीन के साथ में हमें देख रहे हैं, तो आप हमारे दर्शकगण को कुछ कहना चाहेंगे, कोई सलाह उनके लिए? अगर कंक्रीट मशीन लेना है तो मोहन मिश्रा से लें, जो काफी मजबूत है और आपके बिजनेस में टिका हुआ है, बिजनेस को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगा। बार बार लेने से अच्छा है एक बार अच्छी चीज लें और खुश रहें। जी ये सलाह। बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी बहुत बहुत बधाई है सर जी। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप एक लाइक का बटन जरूर दबाएं। आपको अगर हमारी वीडियो बहुत अच्छी लग रही है तो आप सब्सक्राइब का बटन दबा के आप हमारे साथ बने रह सकते हैं। दोस्तों बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगा एक नए विश्वास और हमारे नए कस्टमर के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।